आज हम आपको बताएंगे कि टमाटर कैसे लगाते हैं। ये टमाटर ताज़ा सा लेके उसको काट के उसका बीज निकाल के और ज़मीन में दबा दें। ठीक है, और मिट्टी जो है नरम होनी चाहिए और 3-4 दिन में 5 दिन में आप देख सकते हैं ये 5वें दिन में आस्ता आस्ता ग्रोथ करना शुरू हो जाता है। और ये देख लें माशाल्लाह किस तरह बाहर निकल रहा है। 6 दिन में ये कितना निकल चुका है और ये कितना ग्रोथ हो रहा है। और इसी तरह आप लोग घर में भी बना सकते हैं और घर में भी लगा सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और सब चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आप सबका देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।